बदलते मौसम के साथ ही सर्दी, खांसी और जुकाम होने की समस्या आम बात है। इसके चलते गले में दर्द और फ्लू की दिक्कत भी बढ़ जाती है। हालांकि खांसी जुकाम किसी भी मौसम में हो सकते हैं, लेकिन इन छोटी समस्याओं के लिए हर बार डॉक्टर के पास जाना जरूरी नहीं है, क्योंकि इनका इलाज हमारी किचन में ही मौजूद है। अदरक की चाय। औषधीय गुणों से भरपूर अदरक की चाय आज कई भारतीय घरों की पहली पसंद है, जिनके दिन की शुरुआत अदरक की चाय की चुस्कियों से होती है। ये पीने में जितनी स्वादिष्ट है, उतनी ही सेहत के लिए फायदेमंद भी है। इसके सेवन से आप सर्दी, खांसी व जुकाम जैसी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। तुलसी का रस। खांसी की दवा के रूप में तुलसी का इस्तेमाल किया जाता है। इसके लिए आप तुलसी के पत्तों का रस निकाल कर पिएं। ये काफी फायदेमंद है। ये खांसी ठीक करने का काफी कारगर उपाय है। हल्दी दूध। यह सूखे गले, संक्रमण और अधिकांश प्रकार की खांसी के लिए अच्छा काम करता है। एक गिलास गर्म हल्दी वाला दूध पिएं और आपका गला कुछ ही समय में ठीक हो जाएगा। गुनगुना पानी। सर्दी, खांसी, जुकाम होने पर गुनगुना पानी ही पिएं। दरअसल गुनगुना पानी आम सर्दी, खांसी और गले में खराश से लड़ने में मदद करता है। गुनगुना पानी गले में सूजन को कम करता है और शरीर से इन्फेक्शन को बाहर निकालता है।